थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग AMTV Pro। माय नेम इज़ तिलक और आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अपने लैपटॉप की रैम को कैसे अपग्रेड करें। तो मार्केट में अगर आप देखो तो रैम बिल्कुल इजीली अवेलेबल हो जाती है, पर उसको इंस्टॉल कराने में या उसको अपग्रेड कराने में जो इंजीनियर है वो आपसे एक्स्ट्रा चार्ज कर लेते हैं और वो अमाउंट भी एक काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। तो इसके लिए मैं आपको बिल्कुल सिंपल प्रोसेस बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप को अपने घर पे ही खुद कैसे उसके अंदर रैम को अपग्रेड कर पाएँ। तो जो मैं लैपटॉप पे रैम चेंज करने जा रहा हूँ वो है लिनोवो का थिंकपैड। और इसमें जो मैंने रैम ली थी, ये मैंने नेहरू प्लेस में एक लोकल शॉप से ली है और DDR3 8 GB की रैम है। और अभी जो मेरे सिस्टम पे लगे हैं ये 4 GB के दो रैम इसके अंदर पहले से इंस्टॉल्ड हैं। तो मैं एक 4 GB को 8 GB में कन्वर्ट करूँगा। तो टोटल मेरे पास जो पहले कैपेसिटी रैम की थी वो थी 8 GB की। 4 GB की दो रैम थी, तो 8 GB की कैपेसिटी थी, जो कि अब बढ़कर 12 GB हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और एक कमेंट तो बनता है। और जैसे कि आपको पता है मेरी वीडियो आती है ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि नए वीडियो और नई जितनी भी टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोज़ हैं आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो स्टार्ट कर लेते हैं। अब मैं अपने लैपटॉप के बैक पैनल से रैम, जो मेरे पास ओल्ड रैम है इसके अंदर 4 GB की, उसको निकाल कर उसको अपग्रेड करूँगा अपनी इस रैम से 8 GB वाली रैम से। तो आप देख सकते हैं मेरे पास है Lenovo ThinkPad i5 के साथ है। ये i5 का प्रोसेसर इसके अंदर लगा हुआ है। साथ में 8 GB रैम करंटली इसके अंदर अवेलेबल है। 8 GB की रैम अवेलेबल है। 4 4 GB के दो रैम इसके अंदर लगे हुए हैं। तो मैं एक 4 GB के रैम को हटाकर उसमें ये 8 GB की रैम इसके अंदर लगाने वाला हूँ। तो इसको बैक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप जो पैनल देख रहे हैं, इस पैनल को आपको खोलना है। इसके नीचे रैम अवेलेबल है। तो लगभग जितने भी Lenovo के मॉडल हैं लगभग सेम पैनल इसके अंदर होता है, और बाकी ज़्यादातर लैपटॉप्स हैं उसमें भी इस टाइप के ही पैनल होते हैं। तो ये आगे मेरा स्क्रू ड्राइवर, इससे मैं इसको जल्दी से खोल लेता हूँ। बस दो स्क्रू इसमें खोलने के बाद यहाँ पे जो ये फ्लैप सा दे रखा है, इसको आपको थोड़ा प्रेस करना है और इसको आप खींच लेना। यहाँ पे देख लें, मेक श्योर करना है कि आपने जो ये जो स्क्रू खोले हैं ये बिल्कुल ठीक से खोले कि नहीं खोले। ये देखिए इसका बैक पैनल खुल चुका है। अब यहाँ पर ये है रैम स्लॉट। इसके अलावा ये हार्ड डिस्क है। हार्ड डिस्क अगर आपको कभी रिप्लेस करना हो तो आप सिंपली यहाँ से इसको, यहाँ पे एक क्लिप है, क्लिप को पकड़ के आप खींचेंगे तो आपकी ये हार्ड डिस्क बाहर आ जाएगी और आप इसके ऐसे ही हार्ड डिस्क इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो अभी हार्ड डिस्क को मैं वापस लगा देता हूँ। यहाँ पे लगा के हल्का सा पुश करूँगा। ये हार्ड डिस्क मेरी वापस लग चुकी है। अब ये मेरा जो रैम का स्लॉट है, रैम निकालने के लिए आपको ये जो दो क्लिप आपको दिख रही है, इसको आपको हल्का सा प्रेस करके ऊपर खींच लेना है। ये देखिए ये आपकी रैम निकल गई है। आप इसमें देखेंगे तो इसमें 4 GB मेंशन है। ये 4 GB की रैम थी जैसे कि आप देख रहे हैं। तो अब मैं इसमें 8 GB जो इसमें है मेंशन है, ये इस पर लगाने जा रहा हूँ। तो आपको सिंपल इसके अंदर पहले यहाँ पे देख लेना है क्लिप्स का जो यहाँ पर एक छोटा सा नोब टाइप का है। तो आपका जो ये खांचा है इसके अंदर जाएगा। तो आप बिल्कुल सही लगाइएगा इसे और इसको एकदम प्रेस कर देना है। येलो वाला मार्क जब नहीं दिखेगा तो आप इसको पुश कर दीजिए। तो ये रैम इसके अंदर लग गई है। तो बस ये सिंपल सा प्रोसेस है। इसके लिए अगर आप बाहर किसी से करवाते हैं तो 500 से 1000 रुपीज़ के बीच में रैम एक्स्ट्रा लगाने के ले लेता है वो आपसे। तो बस आपका ये लग गया, सारे चीज़ें प्रॉपर हैं। तो यहाँ पे आप अपने एक बार ये देख लीजिए और उसके बाद आपको ये वापस लगा देना। वापस लगाने के लिए यहाँ पे बैक से थोड़ा सा प्रेस करके आप यहाँ पे स्क्रू इसको टाइट कर देंगे।
तो बस इतना ही सिंपल था। आपका ये रैम लग चुका है। मैं आपको सिस्टम ऑन करके भी दिखा देता हूँ कि इसके अंदर जो रैम थी वो कितना का है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सिस्टम मेरा दोबारा ऑन हो गया। ये थी मेरी जो 4 GB वाली रैम जिसको मैंने चेंज किया था, और इसमें लगा दिया 8 GB की रैम। तो रैम चेक करने के लिए सिंपल आपको माई कंप्यूटर पे जाकर राइट क्लिक करना है और उसके बाद प्रॉपर्टीज़ में जाना है। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा पास ले जाता हूँ कैमरे। ये देखिए यहाँ पे 12 GB इंटरनल मेमोरी 12 GB, यानी मेरी अपग्रेड हो चुकी है रैम। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक शेयर और कमेंट तो बनता है।